ये क्या बना रहे हैं मालिक? अरे शरबत बना रहे हैं, मेहमान आ रहे हैं ना हमारे घर। मेहमान? या मालिक कौन सा मेहमान आ रहे हैं? अरे लड़की वाले आ रहे हैं आज हमारे घर पे। हमारे मालिक, पर तुम तो पहले से शादीशुदा हो ना, वहीं से तो हम सबको लेकर आए हो तुम। वाह मालिक वाह, हम सबसे जी भर गया। तब नया वाला लेकर आ रहे हो ना, ये हम होने नहीं देंगे। अरे वो छोटे भाई को देखने आ रहे हैं। हमको लगा पहले वाला मालकिन को टपकाने का प्रोग्राम कर रहे हैं आप। क्या कहा? नहीं कुछ नहीं मालिक, जल्दी से बना के हमारा अंदर डालिए, ठंडा करके देंगे ना, मेहमान आ रहे हैं। ठंडा ठंडा पी लीजिएगा, तब तो हमारा नाम होगा एलजी। तुमको अभी डाल रहा हूँ बनाकर।